जय हिंद। आज का वीडियो में टॉपिक है रॉकेट और एरोप्लेन की इंजन में क्या डिफरेंस होती है। रॉकेट जो होता है वो स्पेस में उड़ान भरती है, जबकि एरोप्लेन जो होती है वो वायुमंडल में ही उड़ान भरती है। इसके पीछे रीजन क्या होता है, कैसे उड़ान भरती है, पूरी डिटेल के साथ इस वीडियो में आपके साथ चर्चा करने वाले हैं। और साथ ही साथ ये बताएंगे कि रॉकेट और स्पेस क्राफ्ट क्या होता है, यानी रॉकेट को क्या बोलते हैं, कैसे हम उसको डिफाइन कर सकते हैं, कैसे समझ सकते हैं, और वही स्पेस क्राफ्ट क्या होता है, और इसके साथ और भी टेक्निकल वर्ड का भी डिफाइन करेंगे। तो चलिए समझते हैं डिटेल के साथ। रॉकेट और एरोप्लेन की ये डिफरेंस होती है। रॉकेट जो होती है वो अंतरिक्ष में उड़ान भरती है, और जबकि एरोप्लेन होती है वो वायुमंडल में ही उड़ान भरती है। तो वायुमंडल में जब ये उड़ान भरती है एरोप्लेन, तो ये एयर इस जगह पे मिल जाता है, क्योंकि ये वायुमंडल में ही उड़ान भरती है। अब बात आती है कि रॉकेट जो होती है वो अंतरिक्ष में उड़ान भरती है। अब ये अंतरिक्ष में उड़ान भरने के लिए इसको क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। और बात आती है कि रॉकेट कैसे काम करता है। रॉकेट जो होता है वो न्यूटन के तीसरे गति के नियम के अनुसार रॉकेट काम करता है, यानी एक्शन रिएक्शन होता है। कहने का मतलब है आग लगाया जाता है, जैसे ही आग लगती है उसके बाद जो रॉकेट होता है वो ऊपर की दिशा में तेजी से जाता है, यानी न्यूटन के गति के नियम के अनुसार एक्शन रिएक्शन होता है। नीचे आग निकलती है और रॉकेट जो होती है ऊपर की ओर से तेजी से जाती है। तो अब ऊपर की ओर तेजी से जाती है और रॉकेट जो होता है वो अंतरिक्ष में जाता है। तो अंतरिक्ष में जाने का मतलब है वहां पे एयर नहीं है, वायुमंडल नहीं है, हवा नहीं है। तो उस जगह पे आपको क्या जरूरी पड़ता है, फ्यूल को जलाने के लिए, वो होती है ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन आपको बेहद जरूरी होता है, क्योंकि स्पेस में ऑक्सीजन होती नहीं है। इसीलिए रॉकेट जो होता है अपना पूरा सामान उस पे लेकर चलता है, जिसको हम लोग ऑक्सीडाइजर बोलते हैं। ऑक्सीडाइजर मतलब उसमें ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन और फ्यूल। मतलब रॉकेट का जो इंजन होता है, इंजन में जो होता है वो आपका कह लिया जाए कि उसमें ऑक्सीजन यानी कि ऑक्सीडाइजर होता है, और साथ ही साथ क्या होता है, आपका फ्यूल होता है। क्योंकि फ्यूल जो होता है वो ऑक्सीडाइजर जब तक नहीं मिलेगा तब तक फ्यूल कैसे जलेगा, इसीलिए वो रॉकेट होता है अपने साथ में फ्यूल और ऑक्सीजन लेके चलता है, जिसे ऑक्सीडाइजर बोलते हैं। एक अलग से रॉकेट में टैंक होता है जो आपका एक ऑक्सीडाइजर का होता है टैंक, और एक होता है आपका फ्यूल का टैंक होता है। तो ये दोनों आपस में जलती है, और उसके बाद रॉकेट को अंतरिक्ष तक उड़ान भरने के लिए सहमत करती है। ठीक है, रॉकेट और एरोप्लेन का डिटेल अब आपको समझ में आ गया होगा। अब समझते हैं रॉकेट और स्पेस क्राफ्ट क्या है। तो रॉकेट उस यंत्र का नाम है जो अंतरिक्ष में उड़ान भरती है सैटेलाइट को लेकर, यानी कि स्पेस क्राफ्ट को लेकर। स्पेस क्राफ्ट उसे बोलते हैं जिसमें अंतरिक्ष यात्री जो होते हैं बैठकर उसमें स्पेस के लिए सफर करते हैं, स्पेस क्राफ्ट उसे बोला जाता है। और जबकि रॉकेट जो होता है वो न्यूटन के तीसरे गति के नियम पे काम करता है, जिसे हम लोग रॉकेट बोलते हैं। यानी रॉकेट को अगर हम कहें तो वो पृथ्वी पे आ रही है तो वो गलत है। स्पेस क्राफ्ट मतलब जिसमें यात्री बैठ के अंतरिक्ष के लिए यात्रा करते हैं, उसे स्पेस क्राफ्ट बोला जाता है। और जबकि रॉकेट है कि जो न्यूटन के तीसरे गति के नियम के अनुसार काम करता है। हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे कि रॉकेट कैसे काम करता है, रॉकेट का इंजन में क्या होता है, पूरी डिटेल के साथ उस वीडियो में आपको बताएंगे। अब चलिए समझते हैं स्पेस। स्पेस का मतलब तो आपको ऑलरेडी पहले बता दिया कि स्पेस ऐसी जगह है जहां पे तो एयर नहीं है, उसे स्पेस बोलते हैं, यानी अंतरिक्ष बोला जाता है। अब समझते हैं स्पेस ट्रेवल मतलब अंतरिक्ष यात्रा, यानी अंतरिक्ष में आप जाते हैं उसे स्पेस ट्रेवल बोलते हैं, यानी अंतरिक्ष यात्रा उसको हम लोग कह सकते हैं। जैसे आप कहीं पे भी सफर करते हैं तो उसे हम लोग यात्रा बोलते हैं। तो अगर आप अंतरिक्ष में सफर कर रहे हैं तो उसे हम लोग बोल सकते हैं अंतरिक्ष यात्रा, यानी स्पेस ट्रेवल बोल सकते हैं। स्पेस क्राफ्ट भी आपको समझ में आ गया होगा, स्पेस ट्रेवल भी समझ में आ गया, और स्पेस का मतलब भी आप समझ गए होंगे। अब समझते हैं सैटेलाइट। सैटेलाइट दो तरह के होते हैं, एक होता है आर्टिफिशियल सैटेलाइट और एक होता है नेचुरल सैटेलाइट, जिसे हम लोग चंद्रमा बोलते हैं। आर्टिफिशियल सैटेलाइट कहने का मतलब है कि जो हम लोग बनाए हैं, जो मानव द्वारा निर्मित किया गया है, उसे आर्टिफिशियल सैटेलाइट बोलते हैं। सैटेलाइट में दो आपका सोलर पैनल लगा हुआ होता है जो ऊर्जा देती है। नेक्स्ट हम वीडियो में बताएंगे सैटेलाइट कैसे काम करता है, क्या होता है, पूरी डिटेल के साथ उस वीडियो में बताएंगे। लेकिन आप इतना समझिए कि सैटेलाइट दो तरह का होता है, एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट और एक होता है नेचुरल सैटेलाइट, जो प्राकृतिक के द्वारा बनाया गया है। नेचुरल कहने का मतलब है जो है चंद्रमा, मून, और आर्टिफिशियल सैटेलाइट
सैटेलाइट मतलब जो हम लोग बना है, हमारा बैकग्राउंड में चल रहा होगा सैटेलाइट, आर्टिफिशियल सैटेलाइट। ये आर्टिफिशियल सैटेलाइट और सैटेलाइट का मतलब भी अब आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट है एस्ट्रोनॉट। एस्ट्रोनॉट को हम लोग बोल सकते हैं जो अंतरिक्ष में जाते हैं, तो अंतरिक्ष में जाते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं अंतरिक्ष यात्री। तो अंतरिक्ष यात्री को हम लोग बोल सकते हैं एस्ट्रोनॉट। एस्ट्रोनॉट का मतलब होता है कि जो अंतरिक्ष में जाते हैं उसे ट्रेंड किया जाता है, मतलब ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग उन लोगों को दी जाती है जो अंतरिक्ष में जाते हैं, जिसे हम लोग एस्ट्रोनॉट बोलते हैं। जैसे में अगर आप इंडियन आर्मी में जा रहे हैं, तो इंडियन आर्मी में जा रहे हैं तो आपको आर्मी में जाने के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी, मार धार गोली कैसे चलाना है। वैसे ही आपको स्पेस यानी अंतरिक्ष में जाने के लिए यात्री को जो ट्रेनिंग दी जाती है, जिसे हम लोग एस्ट्रोनॉट बोलते हैं। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे पूरी डिटेल के साथ कि रॉकेट कैसे काम करता है और रॉकेट में कैसे इंजन होता है, क्या होता है, पूरा डिटेल के साथ उस वीडियो में बताएंगे। इस वीडियो में मेरा जो पर्पस था बताने का, वो बेसिक नॉलेज आपको बताने का पर्पस था, क्योंकि अगर हम जो बताएंगे कि रॉकेट कैसे काम करता है, क्या होता है इंजन के बारे में, तो ये सब कुछ जानना आपको ऑलरेडी पहले से जरूरी होगा, तभी तो हम रॉकेट के बारे में पूरे डिटेल के साथ समझा सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।